a few of the topics in IIT JEE is fixed, right? They will 100% they will ask the question. One is called the Rolle's theorem and mean value theorem or the double derivatives, right? First. Second is the matrices with number theory or number system. Third is probability, right? Fourth is the definite integration, right? At least 12 to 15 marks question will be there from definite integration only, right? These few of the topics are there that you have to be keep in mind. 100% in advance, you have to get marks from this. If these topics are clear and you are able to get the marks in these topics to 100%, you'll be able to get a very, very, very good rank in IIT JEE, right? Especially this type of topic. This is not very simple, not very tough. So certainly it's a different language that we have to understand and we have to apply the concept, right? Mean value theorem or Rolle's theorem or Lagrange mean value theorem. It's given by Lagrange. So the name is Lagrange mean value theorem, or it's known as the mean value theorem, right? Rolle's and Lagrange, right? The first Rolle's mean value theorem. Isme Rolle's mean value theorem hame dekhne hai. Second is Lagrange mean value theorem. Fir Cauchy ne isme apni working ki, and Cauchy ki working ke baad mein it's come out as a very, very, very like enlightenment thing. Itna pyara tarika aa gaya na, jo IIT bahut kam use karta hai, wo bolta hai ki Cauchy wali jo hai wo aapke course mein nahi hai, right? वो कभी भी ये नहीं बोला, वो हमेशा बोलता है Rolle's एंड Lagrange, दैट्स इट, राइट? मजेदार बात की है, जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसमें Cauchy के क्वेश्चन जो होते हैं वो भी आ जाते हैं, राइट? ना तो 100% हम लोग उस लेवल तक जाएंगे एंड वी हैव टू कवर अप बोथ द थिंग्स, राइट? यही धोखा है, राइट? जैसे मैट्राइसिस में कभी भी वो नहीं बोलता है नंबर सिस्टम, बट प्योर नंबर्स थ्योरी, जो नंबर थ्योरी का कंसेप्ट होता है, जो ओलंपियाड का है, वो अप्लाई करता है, राइट? सो वी हैव टू बी केयरफुल, राइट? इन दिस चैप्टर विल स्टडी दिस Rolle's थ्योरम एंड Lagrange मीन वैल्यू थ्योरम, जो मेडिकल इंटरप्रिटेशन क्या होंगे, एज वेल एज आई सेड की Cauchy मीन वैल्यू थ्योरम भी हम लोग देखेंगे, राइट? तो पहले विद द बेसिक मेंस एंड एडवांस दोनों में यू विल गेट द क्वेश्चन, एंड इससे सिंपल जगह नहीं हो सकता क्वेश्चन के लिए, 100% यू हैव टू स्कोर, राइट? व्हाट इज दिस RMBT, Rolle's मीन वैल्यू थ्योरम, राइट? ए एंड बी आर टू नंबर्स विदाउट लूजिंग ऑफ एनी जनरलिटी, वी आर एज्यूमिंग दैट ए इज लेस देन बी एंड क्लोज्ड ए टू बी एफ ए टू बी टू आर इज अ फंक्शन डिफाइंड, राइट, सच दैट fx is continuous in closed interval a to b, fx is differentiable in open interval a to b, right? Note down these two first, then I'll go further. Everyone, you have to write it down. लिख लिया सर। फर्स्ट इज कंटिन्यूअस इन क्लोज इंटरवल ए टू बी, सेकंड इज fx इज डिफरेंशिएबल इन ओपन इंटरवल ए टू बी, देन देयर एग्जिस्ट अ पॉइंट सी, राइट? एंड एज वेल एज इट्स गिवन दैट fa इज इक्वल टू fb, मतलब a पर जो वैल्यूज y की आ रही है, सेम टू सेम वैल्यूज यू आर गेटिंग fb, राइट? FA and FB both are same, then there exists a point C lying between A to B such that F dash C is equals to zero. F dash C is equals to zero. ये भी आप लिख लें, उसके बाद मैं आगे बढ़ूंगा. Done everyone? Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir.
हम लोग मैथमेटिक्स के जैसा अपना कन्वर्सेशन यूज करेंगे. मैथमेटिक्स के जैसा मतलब क्या, कि अगर एक नो आ गया तो ये ऑलवेज फॉल्स है, राइट. अगर 10 यस भी आया तो ये ऑलवेज ट्रू नहीं कहलाएगा. अंडरस्टैंड ना क्या मैंने बोला? हम लोग अपना मतलब कोई भी कंडीशन में अगर फॉल्स होता है तो फिर वो हमेशा ही फॉल्स रहेगा. हमेशा फॉल्स रहेगा, मतलब कोई एक का भी नहीं हुआ है तो मैं रुकूंगा ही रुकूंगा. पांच लोग अगर यस भी बोल रहे हैं तो मैं आगे नहीं बढ़ूंगा, राइट. हाँ, सो इट्स मैथमेटिक्स ओनली ना. सो वेरीफाई द रॉल्स थ्योरम फॉर दिस, राइट. एक्स स्क्वायर माइनस वन एक्स माइनस टू, राइट, बिटवीन माइनस वन टू टू. ओके, गो अहेड. Obviously, it's a polynomial function, so this must be continuous as well as differentiable in the interval minus 1 to 2, right? Obviously, plus minus 1 and 2 are the roots of this equation. So at minus 1, this will be 0, as well as at 2, this will be 0, right? So first three conditions satisfying, right? All the three are satisfying, right? Fx is continuous, fx is differentiable, and fx is fa is equal to fb, means f of minus 1 is equal to f of 2, then there must be at least one c, not saying one, saying at least one c between minus 1 to 2, such that f dash c will be 0, means derivative of this will be 0. Right? One. Rolle's theorem. Differentiable, minus 1 and 2, f dash x is equal to 0 between minus 1 to 2 open. So we are getting c, something like two values are coming as 2 plus minus root 7 by 3. Just you have to check both the values must be in between minus 1 to 2. If both the values are coming, then 100% will be sure, right? If both the values are in between this. So you minus 1, 1 or 2 ke beech mein bhi laga sakte hain. Pardon? Come again? Sir, isko hum log minus 1 to 1 and 1 to 2 bhi use kar sakte hain. Sir, kyunki f minus 1 भी 0, f 1 भी 0, f 2 भी 0. चलेगा, उसी कारण से दो वैल्यूज आ रही है ना? हाँ, उसी रीजन से आपके पास दो वैल्यूज आ रही है ना. अगर ध्यान से ग्राफिकल आप देखना चाहो तो ग्राफ में यू कैन सी दिस, लाइक एट माइनस 1, 1 एंड 2, माइनस 1, 1 एंड 2, राइट. So obviously at 2 this will be 0, minus 1 per 0, and f dash c 0 होने का साफ मतलब क्या है? तो obviously f dash c का मतलब we know this, कि if f dash c is there, means we want to find the tangent line that is parallel to the x axis. So this may be and this may be, so the two graphs or two tangent lines are possible where f dash c will be equal to 0.
So that's the reason you are getting two values. Okay. Go for this. थोड़ा फास्ट रखेंगे प्लीज, मैं रिक्वेस्ट रखूंगा. So f dash x is coming as zero. So Rolle's theorem verify भी हो रहा है, और जो values आने थे वो values भी आ रही है मेरे पास. Hello. हाँ sir. See the geometrical as we discuss, right? This tangent is parallel to the x-axis, so directly you are getting this, the graph continuous in the interval. Rolle's theorem is applicable. At least a point C on the interval x-axis. I guess everyone has noted down. Just run three fast. So it's okay now. So previous page. Not noted yet. Fast, please.
Algebraic interpretation of Rolle's theorem, what's going on, right? Fx is a polynomial having roots alpha and beta. So obviously we know that if the roots, then f alpha and f beta must be equal to zero. Now, without losing the generality, we are assuming that alpha less than beta, right? Or we know that any polynomial function, exponential function, logarithmic function, its domain, or trigonometrical function, its domain is always continuous and differentiable, right? राइट ऑलवेज कंटिन्यूस एंड डिफरेंशिएबल सो एक्सपोनेंशियल होगा उसके लिए भी या दूसरे जो भी फंक्शन है उसके लिए भी हमारे पास सेटिस्फाई करेगा ही करेगा राइट रॉल्स थ्योरम किसी भी पॉलिनोमियल के लिए ऑलवेज सेटिस्फाई होना ही होना है एंड जब वो टर्न करेगा ग्राफ जैसे टर्न कर रहा है तो वी नो दैट कि एक बार कहीं ना कहीं जो हमारे पास टेंजेंट लाइन होगा या द लाइन पैरेलल टू द एक्स एक्सिस होगा वो कहीं ना कहीं ग्राफ को टच करेगा ही करेगा राइट डैश गामा इज इक्वल टू जीरो सर या सर वो अगर लीनियर फंक्शन होगा तो बहुत सारे सी मिल जाएंगे सर लेकिन एक ही जगह पे जीरो है ना लीनियर फंक्शन को पैरेलल टू एक्स एक्सिस होगा ना कोई भी लीनियर लीनियर फंक्शन किसके लिए बोल रहे हो कांस्टेंट फंक्शन ऐसा हाँ नहीं नहीं सर हाँ. जैसे कोई भी रैंडम लाइन हो जाए हाँ तो लाइन को क्यों जीरो कर लोगे भाई इसका dy by dx क्यों जीरो कर दोगे लाइन का dy by dx स्लोप होता है स्लोप कोई ना कोई अगर ऐसा है तब तो बात समझ में आ रही है ऐसे का स्लोप क्यों जीरो कर दोगे गंदी बात नहीं कहलाएगी ऐसा वही मतलब अजीब हो जाएगा ना अजीब अजीब नहीं हो जाएगा f is equal to fb आएगा ही नहीं f is equal to fb नहीं आएगा एंड तुम्हारे पास जो ग्राफ ये चल रहा है उसमें ये स्लोप होता है जिसको m के नाम से tan theta हम बोलते हैं वो tan theta जीरो क्यों हो जाएगा जीरो होने के लिए तो उसको पैरेलल टू x एक्सिस होना पड़ेगा ना हाँ और वो श्री प्रभु वो भी कह के गए हैं क्या नाम है उनका शाहिद कपूर जी नहीं क्या बोलते गए हैं पता नहीं गंदी बात गंदी क्वेश्चन Done. ध्यान से ना दिस टाइम फास्ट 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 आंसर देने के पहले सोच ले थोड़ा यार ऐसे ना करेगी ये सब फालतू के क्वेश्चन में गड़बड़ करोगे ये सब मेंस के गड़बड़ में क्वेश्चन में तब तो मतलब ही खत्म हो जाएगा पूरा वन ऑफ द सिंपलेस्ट क्वेश्चन में ये सब आ रहे हैं Not applicable चाहिए था राइट x टू दी पावर 1 बाई 3 मॉड x नॉट डिफरेंसिएबल होता है बट जीरो पर मेरे को मतलब ही नहीं है 1 टू 2 की यहां पर बात हो रही है राइट f इज इक्वल टू fb बस कोई दो नंबर हमारे पास पॉसिबल नहीं है 0 टू 1 राइट देखते जाते हैं
राइट, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ x टू दी पावर 1/3, राइट। क्या क्या नंबर्स हो सकते हैं उसमें ध्यान से देखें, राइट। x टू दी पावर 1/3 का ग्राफ कुछ ऐसा, राइट। dy by dx जो नंबर मेरे पास है 1 से 2, ग्राफ कुछ ऐसा, राइट। tan इनवर्स x का भी ग्राफ, यू नो द ग्राफ ऑफ tan इनवर्स x, राइट। x प्लस 1/x का ग्राफ भी यू नो कुछ ऐसा, कौन कौन से ऑप्शन यहाँ पर पॉसिबल हैं dy, मतलब पहला होना चाहिए कंटिन्यूअस, दूसरा होना कंटिन्यूअस, तो हर एक ग्राफ कंटिन्यूअस है। दूसरा होना चाहिए डिफरेंशिएबल इन इट्स इंटरवल, राइट। इंटरवल में डिफरेंसिबिलिटी लॉस्ट कर रहा है x टू द पावर 1/3, ये डिफरेंसिबिलिटी के कारण चला गया, राइट। एफ ए इज इक्वल टू एफ बी एग्जिस्ट कर रहा है किसी पे, इस पे नहीं कर रहा है, 0 to 1 पे इंक्रीजिंग फंक्शन है, इस पे भी नहीं करेगा, हाफ टू थ्री में भी ये नहीं करेगा, राइट। एफ ए इजिकल टू एफ बी नहीं है, एफ डैश सी किसी में भी 0 नहीं पॉसिबल हो रहा है। बट अगर मैं केवल कंटिन्यूटी डिफरेंसिबिलिटी की बात बोल रहा हूँ तो फर्स्ट वन, अगर मैं रॉल्स थ्योरम में सी एग्जिस्ट करने की बात बोल रहा हूँ तो मेरे पास कोई भी ऐसा नंबर नहीं है जो वर्क करेगा। मैं क्लियर? सब ब्यूटीफुल क्वेश्चन, बहुत बार ये क्वेश्चन मिलेगा, एंड कभी क्वाड्रेटिक में मिलेगा, कभी क्यूबिक में मिलेगा, एंड बहुत अलग तरीके से इसे पूछने का तरीका होता है, राइट। सो केयरफुल, पहले आप ट्राई करें फिर मैं डिस्कस करता हूँ। गिवन क्वांटिटी है मेरे पास, ये गिवन है ये नंबर मेरे पास, एंड उस पर वर्किंग चाहिए। वेरी गुड सौम्यदीप, वेरी गुड सम्यक, वेरी गुड आशीष। सी जो गिवन है कांस्टेंट वो 0 हमारे पास गिवन है, और इसकी बात चल रही है, राइट। मुझे इसे 0 प्रूफ करना है, कर लो, राइट। मुझे प्रूफ करना है जिसे 0, वो ये जो दिया हुआ है, मतलब यहाँ एक्स जो गिवन है एक्चुअल में ये सी है, और यही मेरा सी होने, समझना एकदम ध्यान से बात को ना, ये जो गिवन है ये 0 करना है मेरे को, ये अगर मुझे 0 करना है तो यही मेरा एफ डैश एक्स है या एफ डैश सी है। तो सबसे अच्छा क्या रहेगा आपको, जैसे आप क्वेश्चन शुरू करो आपको ये पिक करना कि कौन एफ डैश एक्स है या कौन एफ डैश सी है। एफ डैश एक्स अगर आपको पकड़ में आ गया, जो भी फंक्शन आपके पास गिवन है एफ डैश एक्स का, उसको इंटीग्रेट कर दो, राइट। तो अब मुझे ये पता चला कि मुझे इसके रूट्स लाने हैं, अगर किसी पॉलिनोमियल के रूट्स लाने हैं तो पॉलिनोमियल को 0 होना चाहिए, और अगर उस पॉलिनोमियल को 0 होना चाहिए तो वी आर लाइक कंफर्टेबल एंड प्रीटी श्योर कि अगर उसे 0 होना है तो वही मेरा एफ डैश एक्स 0 है या वही मेरा एफ डैश सी 0 है, और अगर मेरा ये एफ डैश सी 0 है तो इसको इंटीग्रेशन करना हमारे लिए काम बन जाएगा जिस पर वर्किंग हो सकती है,
राइट एवरीवन. सो अब होगा कैसे, राइट? तो एफ एक्स हमने अपनी तरफ से, ये जो फंक्शन हमारे पास है राइट, इसका इंटीग्रेशन करके ये लाया हुआ है. नहीं, ये मत सोचना कहां से आ गया, इसका चुपचाप से कोने में ले जाके इंटीग्रेशन करके लाके लिख देंगे और बोलेंगे यस, हम लोग तो जानते हैं भाई ऐसा फंक्शन लेंगे तो कहानी बन जाएगी, राइट? तो कहीं कोने में जाके चुपचाप से इंटीग्रेशन करके फंक्शन का, इसका x टू द पावर n प्लस 1 बाय n प्लस 1, x टू द पावर n बाय n, x टू द पावर n बाय n प्लस सम कांस्टेंट भी लगाना हो तो लगा लेना, हाँ प्लस d कुछ कांस्टेंट, अगर इंटीग्रेशन कांस्टेंट भी आपको लगाना है तो वो भी लगा लेना, नहीं भी लगा रहे हो तो चलेगा. अब ये लेने के बाद में इसी का डेरिवेटिव जो है अपने आप में फंक्शन आएगा, क्योंकि इसी का इंटीग्रेशन से ये लाया हुआ है तो वही चीज अपने आप आना चाहिए, राइट? सो किनारे से लाके लिख दिया, कैसे लिखा तो नहीं पता, हम लोग तो वी आर सो इंटेलिजेंट, वी नो दिस, ना? और चुपचाप से बताना मत किसी को कैसे लिखा, राइट? अब ये सेकंड वाले से एक चीज हमारे पास ये क्लियर हो जा रहा है, जो हमारे पास फंक्शन यहाँ दिया हुआ है, जो एफ एक्स हमारे पास है, कि अगर मैं जीरो रख दूं तो डी ले रहा हूं तब भी जीरो होगा, अगर डी नहीं ले रहा हूं तो ऑब्वियसली बात है एफ जीरो की वैल्यू डी हो जाएगी, और अगर मैं वन रख दूं तो ये पूरा का पूरा तो ये वाला जो टर्म है ये जीरो होगा तो फिर से डी आ जाएगा, तो अगर जीरो है तो जीरो, डी है तो डी, तो एफ जीरो और एफ वन दोनों पर इसकी वैल्यूज हमारे पास डी आ रही है या जीरो आ रही है, अगर डी ले रहे हो तो डी, नहीं ले रहे हो तो जीरो. एंड फंक्शन कंटिन्यूअस डिफरेंशिएबल हमेशा होगा क्योंकि ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, तो रॉल्स के जितने भी कंडीशन है सब सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका जो डेरिवेटिव है जो यहाँ लिखा हुआ है इसका डेरिवेटिव को इक्वल टू जीरो होना चाहिए. यही बोल रहा है, मतलब अपने आप में आपको गिवन क्वेश्चन ही आपका आंसर है, राइट? आपको फोर्स कर रहा है आंसर तब जाने के लिए, राइट? अब जीरो से वन में कंटिन्यूस एंड डिफरेंशिएबल दोनों आ गया मेरे पास, एफ जीरो एफ वन जो कि जीरो है वैसे भी गिवन है, राइट? रॉल्स की कंडीशन को सेटिस्फाई, आप इतना ही लिख दो रॉल्स के कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया, मतलब कि कहानी साफ है, देयर एग्जिस्ट एट लीस्ट वन सी बिटवीन जीरो टू वन सच दैट एफ डैश एक्स इक्वल टू जीरो. इज इट ओके एवरीवन? हाँ बोलो. हाँ यस सर. सर इसमें ठीक है, वो पूरा समझ में आ गया कि क्या करना है, लेकिन सर वो ऐसे क्यों आ रहे हो कि मेरे को नहीं समझना है सर, कैसे समझ में आ गया सर, प्लीज सर कुछ ऐसा करो कि मेरे को समझ में नहीं आए. तो केवल मेरे को ये नजर रखना है पूरे क्वेश्चन में कि कौन जीरो हो रहा है, राइट? वो जीरो हो रहा है तो मतलब वही एफ डैश सी है, वही एफ डैश एक्स है, उसको धीरे से इंटीग्रेट करके मैं अपना इक्वेशन लिख दूंगा, लेकिन वो सामने नहीं करूंगा, उसमें बहुत सारे कंडीशन और भी होते हैं जो हम लोग लाइक वी आर नॉट यूजिंग हियर, तो चुपचाप से लिख दूंगा कि लेट दिस इज अ फंक्शन, वी आर एज्यूमिंग लेट एफ एक्स इज इक्वल टू दिस. ठीक है सर. प्लीज
okay, no real roots and one दोनों ही आ रहे हैं, अभी देख लेते हैं. Odd polynomial है तो obviously एक real root तो नहीं होना चाहिए. Odd polynomial है अगर तो एक root तो होना ही चाहिए ना गणेश. Yes. अगर कोई odd degree polynomial होगा जो भी power 5, 7 जो भी हो तो आखिर में उसे ऐसा तो घूमना ही पड़ेगा. infinity पर infinity, minus infinity पे minus infinity जाना है तो 100% कोई भी polynomial है तो वो continuous and differentiable है तो वो हमेशा graph को एक बार तो cut करेगा ही करेगा. Right? Yes, sir. एक बार अगर उसे कट करना है तो मे बी कुछ ऐसा चला जाए, मे बी 3 रूट्स है तो कुछ ऐसा चला जाए, मे बी इस पर भी काफी डिस्कशन चलता है कि ये ऐसा चला जाए. एक किसी भी केस में देखो एक बार तो अगर ऑड पावर है तो एक बार कट करना ही करना है. तो अगर एक बार एटलीस्ट कट करना है तो 0 रूट्स तो गंदी बात हो गई. राइट अब रॉल्स थ्योरम अप्लाई करके हम लोग ये देखना पसंद करेंगे कि क्या एफ डैश सी इस पे जीरो होता है या नहीं होता है. राइट तो उसके लिए जरूरी क्या है, कंटिन्यूस होगा फंक्शन, डिफरेंशिएबल होगा. राइट एज वेल एज एफ ए इज इक्वल टू एफ बी होगा. तो मजेदार बात ये है एफ ए इज इक्वल टू एफ बी इज इक्वल टू जीरो ही आना यहाँ पर पॉसिबल नहीं हो रहा है क्योंकि ऑलवेज इंक्रीजिंग फंक्शन है तो ऑब्वियस सी बात है कि दूसरा रूट तो होना पॉसिबल होगा ही नहीं. राइट अगर मेरे पास ग्राफ ऐसा रहता, ध्यान दो यहाँ दो पॉइंट मिल जाते मेरे को. राइट ये पॉइंट मिल रहा होता मेरे को, ये 3 पॉइंट मिल जाते, किसी भी दो को लेने पर हम काम कर सकते थे. ओके तो रॉल्स से हमें ये पता चल रहा है कि एक भी रियल रूट्स नहीं है और ऑड के कारण हमें पता चल रहा है कि एक रियल रूट्स है. तो ओवरऑल वी आर गेटिंग रियल रूट्स कितने आ रहे हैं. Right? Do it fast.
यस रूट्स भी निकाल सकते हैं, रूट्स कहाँ पर आ रहा होगा वो भी बता सकते हैं। रॉल्स के साथ में ही एक और बड़ा अच्छा वर्किंग रहा था न्यूटन का, जिसको न्यूटन बाइसेक्शन मेथड के नाम से भी जाना जाता है, राइट। न्यूटन बाइसेक्शन मेथड से बहुत क्लोजली हम लोग रूट्स तक पहुँच सकते हैं, तो बट हम लोग को बहुत यूज नहीं रहता। गिवन फंक्शन को हमने लिया फाइव एक्स, राइट, फाइव डैश एक्स, राइट, दो बार जीरो आ रहे हैं। राइट, हाफ पर एंड थ्री पर, राइट, मतलब साफ है कि ग्राफ जो भी बन रहा होगा मेरे पास, तो हाफ पर एंड थ्री पर, यहां पर हाफ है कहीं, आगे कहीं थ्री। तो जरूरी नहीं है ये केवल इतने इंफॉर्मेशन से वी कांट से कि देयर मस्ट बी थ्री रियल रूट्स, राइट। दो बार जीरो आने से भी जरूरी नहीं है कि तीन रियल रूट्स होंगे। मैं जैसे दिखाऊं आपको, ये चला गया, देखो यहाँ पर भी डी वाई बाई डी एक्स जीरो है, यहाँ पर भी डी वाई बाई डी एक्स जीरो है, बट रूट्स एक ही आ रहे हैं इसके, राइट। सो यू हैव टू बी केयरफुल कि इतना केवल बोल पाने से हम लोग नहीं बोल पाएंगे कि इसके रियल रूट्स हैं। इसमें मुझे ये भी बोलना पड़ेगा कि थ्री पर जो वैल्यूज आ रही है, राइट, एंड टू पर जो वैल्यूज आ रही है, इन दोनों में एक थोड़ी सी चीज क्या है कि एफ थ्री पर, मतलब एफ डैश थ्री जो जीरो हुआ है, थ्री पर जो वैल्यूज आ रही है वो मेरे पास नेगेटिव वैल्यूज आ रही होगी, एंड हाफ पर जो वैल्यूज आ रही है वो मेरे पास पॉजिटिव आ रही होगी। तो अगर मैं थ्री पर देख रहा हूँ तो 100% मुझे दिखाई दे रहा है कि दिस वैल्यू इज नेगेटिव, तो एफ थ्री पर नेगेटिव है एंड एफ हाफ पर ये पॉजिटिव है, मतलब मेरा ग्राफ ये वाला बन रहा है, राइट, ये ग्राफ मेरा नहीं प्लॉट हो रहा है। इज इट ओके? तो केवल जीरो एफ डैश एक्स के जीरो आ जाने से, फाइव डैश एक्स के जीरो आ जाने से वी कांट से कि यही होगा ही होगा, राइट सर। लेकिन हमने ये इसलिए बोल ऐसा ग्राफ माना ना क्योंकि अगर वो नेगेटिव है और दूसरी तरफ पॉजिटिव है तो एक बार वो कट करेगा ग्राफ उनके बीच में। मैं नहीं समझा, एक बार फिर से प्लीज। मतलब सर आपने बोला कि वो थ्री पे नेगेटिव वैल्यू आ रही है और हाफ पे पॉजिटिव आ रही है, तो यानी का ये मतलब हम लोग बोल सकते हैं क्या कि वो हाफ और थ्री के बीच में एक्स एक्सिस को कट करेगा एक बार? करेगा ही, 100% करेगा। तो याद करो हम लोगों ने कंटिन्यूटी के समय थ्योरम पढ़ा था कि अगर हाफ पर पॉजिटिव है और थ्री पर नेगेटिव है एंड कंटिन्यूअस फंक्शन है तो 100% उसके एटलीस्ट एक रूट या ऑड नंबर ऑफ रूट्स होंगे। ठीक है ना? राइट, तो ये साइन थोड़ा सा देखना जरूरी है, राइट। सो ओवरऑल इफ यू सी द साइन देन ओनली यू कैन से कि देयर आर थ्री रूट्स। होप एवरीवन हैज नोटेड, सब लोग नोट कर चुके होंगे, राइट। थोड़ा सा प्रॉब्लम देख लें, कुछ सिंपल क्वेश्चन ही देख लें, उसके बाद में मैं इसके अच्छे क्वेश्चन अलग से दिखाऊंगा आपको, बट फिर भी वेरीफाई रॉल्स थ्योरम।
one of the simple question, right? दिखाई दे रहा है माइनस थ्री एंड जीरो पर जीरो ही जा रहे हैं अपने आप में, डेरिवेटिव के अलावा कोई खास काम नहीं है, e टू द पावर x कभी जीरो हो ही नहीं सकता, ओनली डिफरेंशिएट करके जीरो से इक्वेट कर देना है फॉसी। ये जरूर ख्याल रखना कि ये दोनों वैल्यूज जो हैं हमारे पास जो हैं गिवन इंटरवल में आ रहे हैं या नहीं, अगर गिवन इंटरवल में आ रहे हैं तो वेरी गुड, अगर नहीं आ रहे हैं तो वी हैव टू चेक, राइट, वेरीफाई। Go for this. सर हो गया, वेरी गुड सर, सिंपल वन अगेन, ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन फिर से कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल एंड ब्ला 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 ब्ला, डेरिवेटिव, बस इंटरवल का ख्याल रखना कि वेयर दिस विल गो टू द जीरो, दिस वैल्यू
ओके आई गेस कंफर्टेबल दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. मैं बढ़ सकता हूँ आगे. फाइंड वैल्यू ऑफ ए एंड बी. Done everyone. Write down the values of A and B fast, bit fast, bit fast. F dash x is given and at this 2 plus 1 by root 3, this is 0. So 2 plus 1 by root 3 is the of this equation. So 100% the root must be rational number a and b rationality. के लिए अगर मैं देख रहा हूँ तो सर बट क्वेश्चन में ए एंड बी रैशनल नहीं गिवन है ना. हाँ तब के लिए हमारे को बोलना दिक्कत रहेगा. क्वेश्चन में गिवन होना चाहिए एन बी रैशनल, देन ओनली वी कैन यूज दिस. अदरवाइज वही एफ वन इज इक्वल टू एफ थ्री. अगर रॉस थ्योरम के लिए मैं बोल रहा हूँ 1 to 3 में ही वैलिड हो रहा है तो एफ वन इज इक्वल टू एफ थ्री में यूज कर सकता. ए एंड बी के एक रिलेशन वहां से आ जाएगा और एक रिलेशन 2 + 1/√3 को पुट करने पर आएगा. गणेश गेटिंग माय पॉइंट? यस सर. राइट सो दिस इज द फर्स्ट लाइक द बेसिक्स ऑफ समथिंग व्हेन वी कैन यूज द you can use some fundamental जो भी रहे या something you can use, right? क्वेश्चन में बहुत सारे वेरिएशन होते हैं. एक क्वेश्चन मैं लिख रहा हूँ, ध्यान से देखना. Like function is given fx is equals to x into e to the power x माइनस वन. एक्स इंटू ई टू दी पावर एक्स माइनस वन. यूज रॉस थ्योरम टू प्रूव दैट एफ एक्स इज इक्वल टू जीरो. रॉस थ्योरम टू प्रूव दैट एफ एक्स इज इक्वल टू जीरो. हैज वन एंड ओनली वन रूट between 0 to 1. One and only one root between 0 to 1.
ये आप देख सकते हो क्वेश्चन. Done. X e to the power x minus 1. Only one real roots. Between 0 to 1. Done. Very good. जीरो से वन के लिए वी नीड की ओनली वन रियल रूट, राइट? दिस इज जीरो एंड लेट दिस इज वन, राइट? इसके बीच में ओनली वन रियल रूट्स की बात हम लोग करनी है. एफ एक्स फंक्शन हमारे पास गिवन है, तो ये जो फंक्शन हमारे पास गिवन है, तो जीरो टू वन में इफ एट जीरो दिस इज माइनस वन एंड एट वन दिस वुड बी ई एंड दिस इज टोटली इंक्रीजिंग फंक्शन. बोल सकता हूँ क्या इंक्रीजिंग कैसे है? f डैश जब निकालूंगा, f डैश x इसका निकाल रहा हूँ, दिस मस्ट बी डेरिवेटिव मैंने लिया, तो दिस इज e टू द पावर x प्लस x इंटू e टू द पावर x, राइट? सो बिटवीन 0 टू 1 दिस इज पॉजिटिव ओनली, सो दिस इज एन इंक्रीजिंग फंक्शन. ओके, ध्यान से क्वेश्चन अब बढ़ा रहा हूँ ना. सर इसमें रोल्स थ्योरम कहाँ से?
यूज हुआ ना बेटा, आपको एक भी ऐसा पॉइंट नहीं मिल रहा है जिसमें एफ जीरो एफ ए इजिकल टू एफ बी आप ले सकते हो जीरो से ए के बीच में। अगर ऐसा आपके पास कुछ भी रहता पॉइंट जिसमें आप ले पाते एफ जीरो और एफ बी दोनों सेम है, तब 100% वहां पर एक ना एक वैल्यूज हमारे पास एग्जिस्ट कर रहा होता, राइट। मेरे पास कोई भी दो वैल्यूज जीरो से वन के बीच में नहीं है जिसमें आई कैन से एफ ए इजिकल टू एफ बी होगा, राइट। कॉन्ट्राडिक्शन भी तो रॉल्स थ्योरम का अपने आप में एप्लीकेबल हो रहा है ना, क्योंकि अब वो लगा नहीं इसलिए 100% मैं बोल सकता हूं कि मेरा जो स्टेटमेंट था वो ट्रू ना, एफ ए नॉट इक्वल टू एफ बी। ओके नेक्स्ट, राइट डाउन नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रूव दैट, आप लिखना शुरू करेंगे प्लीज, प्रूव दैट बिटवीन एनी टू रूट्स prove that between any two roots of e to the power x into cos x is equal to 1, there exist at least one root of e to the power x into sin x माइनस वन इज इक्वल टू जीरो। फिर से मैं बोलूं, प्रूव दैट बिटवीन एनी टू रूट्स ऑफ ई टू द पावर एक्स इंटू कॉस एक्स इज इक्वल टू वन, देर एग्जिस्ट एट लीस्ट वन रूट ऑफ ई टू द पावर एक्स इंटू साइन एक्स माइनस वन इज इक्वल टू जीरो। क्वेश्चन क्लियर है? मैं स्टार्ट करूं? तो दो मिनट।
नॉट बैड राइट. मेरे पास गिवन क्या है कि लाइक एफएक्स जो गिवन है सो दैट बिटवीन एनी टू रूट्स ऑफ दिस राइट इक्वेशन. तो मैंने ये इक्वेशन को अपने तरफ से ज़ूम किया, लेट आई एम राइटिंग दिस एज e टू द पावर माइनस एक्स माइनस कॉस एक्स राइट. अब ये फंक्शन को बोलता है एफ अल्फा और एफ बीटा इसके रूट्स हैं, तो एफ अल्फा एफ बीटा पर ये जीरो होगा राइट. एफ अल्फा और एफ बीटा पर ये जीरो होगा राइट. एंड व्हाट दे आर सेइंग, देयर एग्जिस्ट एट लीस्ट अ रूट ना, वन रूट ऑफ so f dash x will be equal to zero right. तो इसी का डेरिवेटिव जो होगा by Rolle's theorem we know that कि इसका डेरिवेटिव होगा तो कुछ ऐसा होना चाहिए, और इसका डेरिवेटिव अगर जीरो हो रहा है तो we know this कि like माइनस अगर मैं बाहर निकाल दूं so e to the power minus x is equal to sin x right, और e to the power x into sin x is equal to one. I guess यही मेरे को प्रूव भी करना था. Yeah, e to the power sin x minus 1 is equal to 0, right? Rolle's theorem said. Okay. Is it okay, everyone? Yes, sir. Yes. Sir, आपने function assume कैसे किया? मैंने कैसे assume किया function? ध्यान से देखना. मुझे proof करना था क्या? वो तो clear है. मुझे जो करना था ये प्रूफ करना था ना, ठीक है. तो मैंने कोने में, मैं नहीं दिखाई दिया क्योंकि ये काम कोने में किया, इसलिए मैंने तुम्हें नहीं दिखाई दिया. ये e to the power x into sin x is equal to 1 है, e to the power x को उधर ले गया तो sin x is equal to e to the power minus x हो गया. इंटीग्रेट किया तो sin x का इंटीग्रेशन क्या होता है? माइनस कॉस x. Very good. Minus cos x हो गया. E to the power minus x का इंटीग्रेशन क्या होता है? Minus e to the power minus x. तू सो जा भाई. तू सो जा, सो जा. Right? Minus minus दोनों का हटा दिया. इधर से लाया ये e to the power x into cos x minus 1 is equal to 0. यही फंक्शन है और यही वो दिया हुआ है. देखो. तो मैंने बोला कि मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम. मैंने छुपा दिया इसे. मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम. मैंने इंटीग्रेशन नहीं किया, मुझे नहीं मालूम. और धीरे से इसी फंक्शन को मैंने यूज कर लिया. ठीक है सर. ठीक. यही चीज मैं बोला कि इसे को आपको यूज करना है, यहीं से काम बनेगा और अच्छा काम बनेगा. नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है ये ध्यान से ना. fx and gx are two continuous and differentiable function. लिखने पहले such that f dash x into gx not equal to fx into g dash x for any for all x belongs to real number. In its domain, जो भी बोला जाए, ना real of domain. Prove that between any two real solution of f(x) is equal to zero, there is at least one solution of gx is equal to zero.
देन सर वन done. Very good. Self solution. Done, everyone. Do it fast. वेरी गुड. और देखो सॉल्यूशन के लिए थोड़ा इसके ग्राफ को अगर हेल्प लोगे तो इजियर वे टू सॉल्व दिस राइट. कैसे? तो हमने एक पहले y इज इक्वल टू फंक्शन एज्यूम कर लिया एफ एक्स अपॉन जी एक्स राइट एंड लेट दिस हैविंग टू रूट्स अल्फा एंड बीटा राइट. तो अल्फा एंड बीटा आर द रूट्स ऑफ दिस जहाँ पर ये जीरो हो रहे होंगे. तो ऑब्वियसली अगर ये जीरो है तो इसका साफ मतलब है कि एफ अल्फा को जीरो होना पड़ा होगा और एफ बीटा को जीरो होना पड़ा होगा राइट. अब अगर मैं ग्राफ इसका ड्रॉ करूं एफ एक्स अपॉन जी एक्स का तो 100% जैसा हमारे कंडीशन में गिवन है उसे ये तो पता चल ही रहा है कि जो ग्राफ में गिवन है एक है यहाँ अल्फा एक है यहाँ बीटा राइट. सो इन बिटवीन अगर मुझे यहाँ पर वैल्यूज चाहिए तो एफ अल्फा और एफ बीटा पर जीरो होते हुए भी इसे ये जाना है ऐसे ही ग्राफ बना सकता क्योंकि अगर मैं इसे किसी तरह भी क्वेश्चन को कुछ ऐसा सोचते हुए करूं कि अल्फा से बीटा में ऐसा जाना है तो इस समय क्या होगा कि जो हमने y लिया है यहाँ उसका dy by dx जो होगा वो होगा f dash into g minus g dash into f. ये not equal to zero दिया हुआ है. तो dy by dx not equal to zero होने का साफ मतलब है कि जो हमने इस तरह का ग्राफ सोचा अगर वो ग्राफ हमारे लिए पॉसिबल नहीं हो रहा होगा राइट. तो ग्राफ इसी तरह से बनना चाहिए. होप एवरीवन इज गेटिंग दिस. अब अगर ग्राफ इस तरह का बन रहा है एफ एक्स अपॉन जी एक्स का ग्राफ ऐसा बनने का यहाँ पर कोई गामा वैल्यूज होगी ऐसा वैल्यूज के लिए हमारे पास वर्किंग हो रहा है. तो अगर गामा पर मैं ध्यान दूं तो गामा पर ये माइनस इन्फिनिटी एंड प्लस इन्फिनिटी जा रहा है.
तो गामा पर माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी जाने का रीजन क्या होगा, वाई दिस इज गोइंग टू माइनस इन्फिनिटी एंड प्लस इन्फिनिटी नॉट इक्वल टू जीरो, मीन्स कि जी गामा जो है उसकी वैल्यू जीरो हो रही होगी, तभी ऐसा पॉसिबल हो रहा होगा। अगर जी गामा की वैल्यू जीरो हो रही है तो हमें जो प्रूफ करना था कि जो भी हमारा पास ये फंक्शन है उसको एक बार जीरो होना चाहिए, ये ट्रू हो गया। एवरीवन इज गेटिंग दिस? सर वो एक बार ग्राफ वाला फिर से बताइए ना, हमने वो वाला वैसा ग्राफ क्यों नहीं लिया? हमने जो है पूरे गांव के साथ में क्या किया ये सुनो, हमने ये किया कि हमने फंक्शन लिया एक एच एक्स, जिसको मैंने बोला ये एफ एक्स अपॉन जी एक्स है ना, एच अल्फा और एच बीटा की वैल्यू जो है वो जीरो है, राइट? तो एफ अल्फा और एफ बीटा मैंने दोनों को जीरो कर दिया, ठीक है। अब मेरे पास दो ऑप्शन थे कि एक ग्राफ जब मैं यहाँ पर प्लॉट कर रहा हूँ तो उस ग्राफ में कुछ ये वर्किंग रखूँ कि यहाँ से जाते हुए कुछ ऐसा कर दूँ और ऐसे जीरो करूं, लेकिन ये करना हमारे क्वेश्चन में जो गिवन है कि नॉट इक्वल टू जीरो इसको खराब कर जाता। तो मैंने कहा कि कहीं ना कहीं एफ अल्फा एफ बीटा दोनों पर जीरो होना भी है और साथ ही साथ या तो इसे ऑलवेज इंक्रीजिंग या ऑलवेज डिक्रीजिंग होना है। अगर ये जीरो नहीं हो रहा है, अगर डी वाई बाई डी एक्स जीरो नहीं हो रहा तो क्या होगा, या तो फंक्शन ऑलवेज इंक्रीजिंग है या ऑलवेज डिक्रीजिंग है। तो अब मेरे पास दिक्कत क्या फंस गई कि मेरे को एक ऐसा ग्राफ बनाना था जिसमें अल्फा और बीटा दो जगह पर जीरो हो जाए फंक्शन, राइट, लेकिन वो ऑलवेज इंक्रीजिंग या ऑलवेज डिक्रीजिंग रहे ना, इस जगह पर जीरो भी होना है या एंड ऑलवेज इंक्रीजिंग या ऑलवेज डिक्रीजिंग भी होना है, कैसे ग्राफ बनाऊं? तो मान लो यहां पर मैंने ऐसा ग्राफ बनाया, राइट, ये इंक्रीज कर रहा है तो इसे भी इंक्रीज करना है, उसे ब्रेक करके फिर यहां पर कुछ ऐसा बनना चाहिए ग्राफ। ओके सर, ठीक है। सर ग्राफ का आइडिया नहीं आता, बाकी सब सेम किया था। हाँ, थोड़ा सा ग्राफिकल सोचोगे तो बड़ा लॉजिकल सा चला जाएगा, क्योंकि मतलब साफ दिखाई दे रहा है ये तो। ओके एवरीवन, चलो एक और क्वेश्चन प्लीज। मतलब यहां से ही आपको पता चल जाना चाहिए था, ये जो गिवन था ना, ये इसी से आपको पता चल जाना चाहिए था आपको ग्राफ क्या लेना है, मतलब फंक्शन क्या लेना है। सर फोल्ली बात ग्राफ नहीं समझता। अगर मैं दोनों को एक तरफ ले आता f डैश g माइनस g डैश f अपॉन g स्क्वायर, तो ये आ जाता f बाई g का d बाई डी एक्स, राइट। ये डेरिवेटिव को ही जीरो होना या नहीं होना है, तो मेरा जो फंक्शन होगा वही मेरा f बाई g का फंक्शन होगा। फंक्शन चूज करने में आ गया ना तो बहुत सारे काम आसान हो जाएंगे। ओके, आगे बढ़े। चलो मैं तो बढ़ गया आगे। हाँ, लेट एफ एक्स इज अ पॉलिनोमियल फंक्शन विथ रियल कोफिशिएंट्स, लेट ए बी बिलोंग्स टू रियल नंबर आर सच दैट ए लेस देन बी आर टू कंसेक्यूटिव रूट्स ऑफ एफ एक्स, और भी होंगे बट ये दोनों कंसेक्यूटिव रूट्स है ना, टू कंसेक्यूटिव रूट्स ऑफ एफ एक्स। Prove that there exists a point C in between A to B such that f dash C plus 100 FC is equal to zero.
डन क्वेश्चन भेजा कोशिश करें फंक्शन बनाने की इससे सिंपल क्वेश्चन नहीं होते हैं डन सर सॉल्यूशन भेजा दो मिनट बेटा अच्छा मोबाइल पे भेजा है जस्ट अ मिनट All done. Very good. सभी लोग ट्राई करो इतनी बड़ी चीज नहीं है सबका हो जाएगा सॉल्यूशन अभी देखता हूं बेटा दो मिनट दोगे तुम मेरे को ओके स्टार्ट करूं Very good. Yes. See. Here, what we can do. राइट ये देखने के बाद हमें ऐसा ही लग रहा है कि फिर से एक जी एक्स मैं सोचता हूँ क्या लूँ फंक्शन
एक जीएक्स फंक्शन कुछ ऐसा मिल जाए ना कि काम बन जाए तो हो सकता है। चलो ऐसा करूं क्या, e टू द पावर 100 एक्स इंटू एफ एक्स एक फंक्शन में एज्यूम कर लेता, राइट? तो e टू द पावर 100 एक्स तो हमेशा कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल है एंड एफ एक्स भी हमेशा कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल है अकॉर्डिंग टू दिस, एंड ए एंड बी पर दोनों पर जीरो भी हो रहा है तो जी ए इज इक्वल टू जी बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एफ एक्स के हो जा रहा है तो जी ए जी बी पर भी जीरो हो गया, राइट? अब जी और जी बी पर भी जीरो हो गया तो रॉल्स अंकल के थ्रू था कि जी डैश एक्स को इसके बीच में एक जीरो होना चाहिए। जी डैश एक्स ये अगर आ गया तो मेरा काम बन जाएगा, राइट? तो देखता हूँ, डेरिवेटिव लिया 100 ई टू द पावर 100 एक्स इंटू एफ एक्स प्लस e to the power 100 x into f dash x is equal to 0. e to the power 100 x common ले लेता हूँ, and this is coming 100 f x plus f dash x is equal to 0. ये तो कभी 0 नहीं हो सकता, मतलब इसी के कारण 0 हो रहा होगा, I guess यही हमें प्रूव करना था, तो simply we are getting this. सही, एक बार फिर से एक बार जी एक्स वाला बताइए ना, इंटीग्रेशन कैसे किया, जी एक्स कैसे निकाला? हाँ सर, जो क्वेश्चन मेरा गिवन था वो गिवन था एफ डैश सी इज इक्वल्स टू माइनस 100 इनटू एफ सी, ये गिवन था। हाँ सर, एफ सी को डिवाइड किया या एफ डैश, उसको सोच लो कि एफ डैश एक्स दिया हुआ है इज इक्वल टू माइनस 100, ये लिख सकता हूँ। हाँ सर, f dash x upon fx का इंटीग्रेशन ln fx होगा, चलेगा? हाँ सर, ठीक है। e to the power minus 100x, right? ln को हटाया तो fx is equal to e to the power minus 100x. e to the power 100x से दोनों तरफ मल्टीप्लाई किया तो e to the power 100x into fx is equal to 1 या minus 1 is equal to 0, तो मैंने इसी को अपना एक फंक्शन gx बनाया था। Is it okay? Okay, sir. Note down, please. ओके, शुड आई स्टार्ट, आगे करूं? सो दिस इज लैग्रेंज मीन वैल्यू थ्योरम। नेक्स्ट हम लोगों ने अभी देखा रॉल्स के बारे में, कुछ चीजें देखी, अभी रॉल्स में और भी क्वेश्चन में करवाऊंगा, लेकिन केवल रॉल्स के भी क्वेश्चन कराऊंगा तो आपको ये पता करने में दिक्कत जाएगी कि वेयर यू हैव टू अप्लाई द लैग्रेंज एंड वेयर यू हैव टू अप्लाई द रॉल्स, राइट? सो दोनों को थोड़ा सा रस देते हुए आगे बढ़ते हैं। लैग्रेंज मीन वैल्यू थ्योरम, लैग्रेंज की वर्किंग भी अच्छी रही, जिसको एलएमवीटी के नाम से हम लोग जानते हैं। रॉल्स थ्योरम है वो यहीं से आया हुआ थ्योरम है, राइट? कोई नई बात नहीं रहती। एफ एक्स इज अ कंटिन्यूअस फंक्शन एंड डिफरेंशिएबल, राइट? इन ए टू बी ओपन एंड क्लोज जो गिवन था उसमें एफ ए इजिकल टू एफ बी था, यहाँ पर एफ ए इजिकल टू एफ बी नहीं है, एंड एफ डैश सी जो जीरो था यहाँ पर एफ डैश सी एफ बी माइनस एफ ए अपॉन बी माइनस ए, मतलब अगर दोनों वैल्यूज सेम भी नहीं है और अलग अलग जा रहे हों तब के लिए भी हम लोग यहाँ पर यूज कर सकते हैं ए एंड बी पर, राइट? मीन्स समथिंग लाइक दिस, राइट? यहाँ अगर इस तरह का ग्राफ मेरे पास बन रहा हो एंड आई नो कि लाइक यहाँ पर अगर कोई एक ऐसा टेंजेंट लाइन मैं ड्रॉ कर पा रहा हूँ जो ये दोनों को मीट करने वाले के लाइक पैरेलल में, मैं बोल रहा हूँ ऐसा तो होगा ही होगा। अगर ध्यान से देखो, इसी को टिल्ट कर दो तो वो रॉल्स ही हो गया। टिल्ट करके अगर मैंने इसको रोटेट कर दिया एंड ये जो ब्लू वाली ये वाली लाइन है इसे एक्स एक्सिस में ले लूँ तो यही रॉल्स ही, रॉल्स थ्योरम को ही बोलने का एक अलग तरीका रह गया। या रॉल्स थ्योरम इज अ स्पेसिफिक केस ऑफ दिस,
गो फॉर दिस. एक बार पहला वाला पेज दिखा सकते हो? C lies between A to B. हाँ सर ठीक है हो गया. Very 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 important. बहुत मजेदार होने वाली है कहानी, right? But शुरुआत simple से. डन ना? यस सर. पॉलिनोमियल है तो अपना कंडीशन सेटिस्फाई कर दिया. कंटिन्यूअस है, डिफरेंशिएबल है, राइट? ए टू बी में पॉलिनोमियल के लिए जरूरत पड़ती नहीं है, राइट? बहुत बार हम लोग डिफरेंसिबिलिटी से लेके यहाँ तक बात कर चुके हैं. एफ डैश एक्स, राइट? टू टू थ्री में स्लोप निकाला, एफ बी माइनस एफ ए अपॉन, यही होता है ना, वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन, स्लोप निकाला, दोनों को इक्वेट कर दिया, सी की वैल्यू आ गई, दैट मस्ट बी इन बिटवीन टू टू थ्री. सो वी आर गेटिंग इट दिस वैल्यू 5/2 इन बिटवीन टू टू थ्री. सो वेरीफाई हुआ लैंग्वेज, राइट? अभी जो बात हम लोगों ने किया ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन, द सेम वे यू हैव टू गो विद द ग्राफ. आई गेस एवरीवन इज गेटिंग दिस. तो जो ना अगर मूव करवा रहे होगे, ये टेंजेंट लाइन जो मूव कर रहा होगा, राइट, वो टेंजेंट लाइन मूव करते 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 कभी ना कभी तो वो पैरेलल हो ही जाएगा ना. ऑलवेज यू विल गेट लाइन ना, हमेशा ये लाइन कहीं ना कहीं पैरेलल टू स्लोप ऑफ ए बी आना ही आना है. टेस्ट करवा. Yes. Test speakers. और तरीका है सुनने का. सर. उदय महाजन घोषणा
ओके आंसर सर यस सर बी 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 तो आंसर में ही नहीं है कहीं बी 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 यानी कि सेकंड ऑप्शन टू तो नहीं बोलना चाह रहे हो हाँ सर वही सर सर एक डाउट आया था वो पूछ नहीं पाया था मैं अब पूछो ना प्लीज सर वो ये लैग्रेंज और रॉल्स का आप ज्योमेट्रिकली डिफरेंस दिखा सकते क्या वो मेरे को ठीक से नहीं समझा था इनके बीच का जब कर्व सीधा हो जाए तो रॉल्स हो गया जब कर्व थोड़ा सा टिल्ट करके ऐसा बन जाए तो लैग्रेंज हो गया ठीक है हाँ सर ठीक है क्वेश्चन एक दिया हूँ जल्दी से सिंपल एकदम सर ये पहले वाले वाले टाइप का केस हो गया ना जो आपने था हाँ बेटा क्योंकि जीरो पर तो रॉल्स थ्योरम भी तो इसी से आया हुआ है ना लैग्रेंज सर इसमें से इसमें एफ डैश सी तो जीरो आएगा ना सर हाँ एफ डैश सी जीरो आ सकता है बेटा कोई दिक्कत नहीं है रॉल्स जो है उसी के अंडर पर आया हुआ है ना Done everyone? Yes, sir. सर एक बार पहला वाला दिखा सकते हो क्या पहला वाला सर इससे पहला वाला पेज हाँ सर ठीक है सर Go for this simple question again. ग्राफ जरूर एक एक साइड में बनाते रहना क्लैरिटी और अधिक रहेगी कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है लॉग का बेस ई है ना सर हाँ बेटा हमेशा कैलकुलस में लॉग का बेस ई रहना ओके सर
log 1 is 0. Okay. Basic question again. Go for this. Okay, straightforward questions hain, keval formula dimag mein jaane ke liye, exactly what is the formula? Taking log both side, c is equal to ln of, ye log jo bhi likha hua hai, uska base e hai. रिवर्स हो गया क्वेश्चन ध्यान से. नाउ यू हैव टू फाइंड द पॉइंट ऑन द कर्व. Very good. At the point, जो भी आपने पॉइंट अपने आप में ले लिया, right, dy by dx तो obviously वन दे ही रहा है. पॉइंट जो भी हमारे पास है, मान लो c पॉइंट है या x पॉइंट है, सो x और y की वैल्यूज आ गए, राइट. एक बार इसे देख लो. Done. Right. Fx is equal to x square minus 3x minus 1. A and b are given. Find c such that f dash c is equal to f b minus f a upon b minus a.
सिंपल क्वेश्चन है, आराम से हो जाना चाहिए। Only the calculation part you have to take care. मैं स्टार्ट करूं, वेरी गुड वेरी गुड। क्षितिज एक बार चेक करो बेटा। वेदांत वेरी गुड। यस सर यस सर, थोड़ी सी कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई।
Okay, everyone comfortable with this? Right now, मैं यहाँ पर अब share कर रहा हूँ आपको कुछ अब इसके questions. ये तो simple वाले जो question थे वो हम लोगों ने अभी share किए. Right, थोड़ा सी इस question को मैं आगे बढ़ा रहा हूँ. Careful, everyone. Now, first question. On this, write down. A, B, C are three real numbers such that A less than B less than C and fx is continuous and differentiable, right? F is continuous and differentiable, like जो भी इसके condition होते हैं, right? Also, f dash x is strictly increasing in A to C. Then prove that b minus c into fa plus c minus a into fb plus a minus b into fc less than 0. A, b, c are three real numbers. A less than B less than C, F is continuous and differentiable. Also, F dash X is strictly increasing in A to C, then prove that blah, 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 blah. B minus C into FA plus C minus A into FB plus A minus B into FC less than 0. Carefully. Sir, done. Sir, 1 minute, almost done. Very good. Yes. Very good. Very good, Sampriti. Nice solution.
वेरी गुड सम्यक। तो सिंपल क्वेश्चन राइट, सिंपल क्वेश्चन एंड बहुत अच्छा हिंट जो है इसका की पॉइंट क्वेश्चन का कहा जाए तो एफ डैश एक्स इज एन इंक्रीजिंग फंक्शन, वो की पॉइंट है, बहुत आसानी से गेट दैट। Okay, let's start. Right, we know that कि अगर मान लो ये graph कुछ भी बन रहा हो, कुछ ऐसा graph बन रहा है, A to B to C, right? यहाँ कहीं मान लेता हूँ एक number होगा U जिसकी बात चल रही होगी, and second वाले पर कहीं होगा V उसकी बात चल रही होगी। ये एक U और एक V, एक यहां पर मैंने U assume कर लिया, यहां पर मैंने एक V assume कर लिया, right? U के लिए मैं बोल सकता हूं FU is FB minus FA upon B minus A, and FV के लिए मैंने बोल दिया FC minus अपॉन सी माइनस बी, राइट, जो एफ डैश जो भी हमारे पास, एंड वी नो दैट क्योंकि इंक्रीजिंग फंक्शन है तो एफ डैश वी जो मेरे पास होगा, राइट, एंड एफ डैश यू के रिलेशन भी मेरे पास गिवन है, एफ डैश वी मस्ट बी ग्रेटर देन एफ डैश यू, एंड यू नो अब वही सॉल्व करके आप जैसे लिखोगे तो यू विल गेट द सॉल्यूशन जो भी आपको चाहिए। ओके ओके एवरीवन, यस सर, सर एक मिनट। हो गया, ए टू बी में कंटिन्यूअस एंड डिफरेंशिएबल ऑब्वियस ही बात है, ये कहां पर मतलब क्लोज एंड ओपन दोनों चीजें हैं आपके पास ना। एफ डैश एक्स इज नॉट इक्वल टू जीरो एंड सी बिलोंग्स टू ए टू बी, राइट, प्रूव दैट एफ डैश सी बाई एफ डैश सी इज इक्वल टू एफ बी माइनस एफ ए अपॉन एफ बी माइनस एफ ए। क्वेश्चन इज क्लियर। स्मॉल एफ एंड कैपिटल एफ दो फंक्शन मैंने दे दिया है एंड एफ डैश सी अपॉन कैपिटल एफ डैश सी इज इक्वल टू एफ बी माइनस एफ ए अपॉन कैपिटल एफ बी माइनस कैपिटल एफ ए। सर डन, सेंड इट टू मी प्लीज। ओके सर।
ये भेजना पड़ेगा, जितने लोगों के होते जाएंगे वो जरूर भेज दें, क्योंकि एक टेक्निकल प्रॉब्लम होने की गुंजाइश है इसमें. सो दैट्स द रीजन आई एम सेइंग प्लीज सेंड इट टू मी. मेरे को व्हाट्सएप पे भेज दे प्लीज. वॉल्स इस पे एप्लीकेबल क्यों होगा बेटा? सम्यदेव कंटिन्यूअस फंक्शन नहीं होगा. रॉल्स हर एक कंटिन्यूअस फंक्शन पर रॉल्स एप्लीकेबल थोड़ी होगा. तो मतलब कंटिन्यूअस भी और डिफरेंशियल और फिर एच ए इज इक्वल टू एच ए जो थोड़ा सा एक बार और चेक कर लो. ये और किसी का एक सॉल्यूशन आया है. ये वाली गलती होगी बेटा, दोनों सी सेम नहीं होंगे. आप दोनों को अलग अलग ले रहे हो अगर, तो वो सॉल्यूशन आपका थोड़ा गड़बड़ है. राइट, क्या बोल रहा हूँ आई गेस सबको क्लियर होगा ही, फिर भी एक बार लिख दूं. एफ डैश सी की वैल्यू एफ बी माइनस एफ ए अपॉन बी माइनस ए होगा, और एफ डैश सी की वैल्यू एफ बी माइनस एफ ए अपॉन बी माइनस ए. दोनों को डिवाइड कर रहा हूँ तो दोनों सी जरूरी नहीं है कि सेम होंगे. एक सी वन होगा एक सी टू होगा तो ये वैलिड नहीं होगा ना. सॉरी दिखाई नहीं दे रहा उसमें, एक मिनट. ध्यान दो जो नीचे लिखा हुआ है. हाँ आदित्य वेरी गुड, यही मैंने बोला कि ये गलत है, वही तुमने भी भेजा है सर. ना सर ये कोशिश मीन वाली कर्म यही हो. लेकिन उसका तो नाम ले नहीं सकते क्योंकि आईआईटी में है नहीं, बट क्वेश्चन वहां से आते हैं तो वो भी लिखना जरूरी है. यही है कोची या इसी को कहीं कहीं पर सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम भी बोलते हैं. एंड ब्यूटीफुल मतलब और साथ में इसकी प्रूफ करना तो एक जरूरी है. मैंने जो रखा था आपके सामने जो रखा था ना, क्योंकि आईआईटी में कई हर साल एक क्वेश्चन से दो क्वेश्चन आते ही आते हैं ना, एक ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्ट मतलब एडवांस और एक यहाँ पर, दोनों में आएंगे ही आएंगे. राइट, सो मैंने जो बोला था स्टिल मैं वहीं पर फिर से एक ये करूँगा कि एफ डैश एक्स इज इक्वल्स टू एफ बी माइनस एफ ए अपॉन एफ बी माइनस एफ ए इनटू कैपिटल एफ डैश एक्स. यही जीरो हो रहा है, मैं बोल सकता हूँ दिस माइनस करूँगा तो यही जीरो हो रहा है, तो इसका इंटीग्रेशन अलग से करके देखता हूँ. अगर मैंने इंटीग्रेशन किया तो व्हाट आई एम गेटिंग इज एफ एक्स माइनस एफ बी माइनस एफ ए अपॉन एफ बी माइनस एफ ए, एंड ये गया एफ एक्स माइनस एफ ए से लिख देता हूँ, कोई बात नहीं. राइट सर, एफ एक्स माइनस एफ ए क्यों
चलो उसको भी एफ एक्स माइनस एफ बी कर देता हूँ, तो आपको और आसान सा और प्यारा सा दिखने लगेगी सब की सब चीजें, है ना। एफ एक्स माइनस एफ बी कर दिया, ठीक है। ये कोई मैंने ले लिया एच एक्स, ठीक है। अब देखो क्या प्यारा सा रिजल्ट आ गया, राइट। अब ये पूरा फंक्शन है, तो मैंने कहा कंटिन्यूस है, डिफेंसिबल है, और जो जो चाहिए वो है। एच ए की वैल्यू अगर मैं रखूं तो ये आएगा एफ ए माइनस एफ बी, यहां पर ए है ना, राइट, एफ ए माइनस एफ ए, और यहां पर रखा तो ये जीरो, तो दोनों तरफ से जीरो ही आ गया। एच बी मैंने रखा तो एफ बी माइनस एफ ए माइनस, ये दोनों कैंसिल हो के यहाँ भी आ गया एफ बी माइनस एफ ए, ये भी जीरो आ गया। अब मैं बोल सकता हूँ कि रॉल्स के लिए वैलिड है, और इसी का डेरिवेटिव यहीं से तो लाया था, तो वही डेरिवेटिव आएगा ही आएगा, तो दिस इज ट्रू फॉर एनी सी। आपको जो था वो पूरा पूरा यहाँ पर आ चुका है। ये फंक्शन आपने कैसे अज्यूम किया है उस पर ध्यान दे, बस वही सबसे इंपॉर्टेंट काम हो जाता है। ओके, अंडरस्टैंड सर, एक बार फिर से ना। मैंने इंटीग्रेट किया स्मॉल एफ एक्स का इंटीग्रेशन, तो एफ एक्स होता है, कैपिटल एफ एक्स का इंटीग्रेशन कैपिटल एफ एक्स हो गया, उसमें मैंने जानबूझ के कांस्टेंट खेल दिया, दोनों में एफ ए एफ ए ले लिया। उससे फायदा क्या हुआ कि अगर मैं ए रखूंगा तो फर्स्ट वाला जो एफ ए माइनस एफ ए है वो जीरो होगा, सेकंड वाला भी कैपिटल एफ ए माइनस एफ ए है वो भी जीरो होगा, तो इट्स वर्किंग राइट, वहां पर वो वर्क कर गया इन दोनों के लिए, राइट। अगर मैं बी रखूंगा तो क्या हो रहा है, ये एफ बी माइनस एफ ए हो रहा है, राइट, और नीचे वाला एफ बी माइनस एफ ए ऊपर वाला एफ बी माइनस एफ ए कैंसिल होने के बाद फिर वही बच जा रहा है, तो फिर जीरो हो रहा है। तो हमने इस तरह से फंक्शन, जो गिवन फंक्शन था, वहीं से हमने ऐसा अज्यूम कर लिया कि ये रॉल्स थ्योरम को के लिए अप्लीकेबल हो गया, क्योंकि एफ ए इजिकल एच ए इजिकल टू एच बी भी हो गया, कंटिन्यूस एंड डिफेंसिबल भी है, तीनों कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका जो डेरिवेटिव होगा दैट मस्ट बी इक्वल टू जीरो। तो डेरिवेटिव लूंगा तो एफ ए ये उड़ जाएगा, ये भी उड़ गया है, बचेगा जो यही है जो आपको चाहिए था वही बचेगा आपके पास, ये अपॉन ये यही पर प्रूफ हो गया, यही है कॉची सेकंड मीन वैल्यू थ्योरम। सर मेरे वाले में क्या गड़बड़ था, एक मिनट बताता, वो रॉस के लिए वो एक मिनट, तुमने एच ए इक्वल टू एच बी अपने तरफ से किया था ना, सर वो वैल्यूज आता है एक्स जो निकाला उसमें ए डाला फिर बी देखा कि एच ए इज इक्वल टू एच बी, एफ ए कैपिटल एफ बी आ रहा है और कैपिटल एफ ए स्मॉल एफ बी आ रहा है, दोनों सेम, एच ए की वैल्यू जो आई है, एक बार कैलकुलेशन चेक करना, ठीक लग रहा है क्या दोनों, अरे शिखर आई एम अनेबल टू ज्वाइन मीटिंग, ये कैसे हो सकता है, मैंने ब्लॉक ब्लॉक तो किसी को ना दिया यार, मैं तो एकदम ओपन रखा हूँ, तो ये ना ये स्टार्ट हो गई कहानी की, राइट। स्टार्ट हो गई कहानी की, इसमें बहुत सारे ऐसे फंक्शन आपके पास आ सकते हैं
जो आपको बहुत अच्छे से क्रिएट कर सके नंबर को एंड थोड़ा वर्किंग भी अच्छी हो सके, राइट? वैल्यूज निकालना हमारे लिए थोड़ा आसान हो। तो आए कुछ क्वेश्चंस उसके देखने के पहले थोड़ा सा और इसको बढ़ा सकें, राइट? जैसे हम लोगों ने पहले भी क्वेश्चन किया हुआ है, उसी पर बेसिक क्वेश्चन फ्रेम आपके लिए। यूज LMVT and prove that, क्या प्रूव? tan x greater than x when x belongs to 0 to pi by 2. pi by 2 को भी ओपन नहीं रखता हूँ, एट 0 to pi by 2. ठीक है ना, आसानी से हो जाएगा ये। तो LMVT यूज कर लेता हूं, क्या tan x माइनस tan 0 अपॉन x माइनस 0 इज इक्वल टू 6 स्क्वायर x, दैट इज ऑलवेज ग्रेटर देन इक्वल टू 1 बिटवीन 0 टू पाई बाई 2। इक्वलिटी भी नहीं लूंगा क्योंकि 0 पर ओपन है। ओके, ध्यान से write down first question on this. A and B are positive number and f A to B to R is continuous and differentiable function and C belongs to A to B such that, now you have to prove this, 1 upon A minus B A of FB minus B of FA is equal to FC minus C into F dash C. First, go for this. सर वो प्रूफ करना है। यस,
सर वो एफ ऑफ सी प्लस सी टाइम्स एफ प्राइम सी नहीं है सर. वेरी गुड. नहीं है. प्लस होता तो इजी पड़ता. बहुत तो गए इजी वाले क्वेश्चन. कितना करेगी इजी वाले क्वेश्चन और. डन. मैं कुछ हिंट दूं? नहीं सर. नहीं सर. सर सॉल्यूशन दे दे. अरे वाह तुसी तो छा गए हो. वेरी गुड. क्या प्रॉब्लम ज्वाइन करने में? क्या प्रॉब्लम आ रही है ज्वाइन करने में? यस. गुडम गुड. ये कोची का सेकंड है. कोची सेकंड है. ट्राई मारो. लास्ट आपने जो किया है वही है. अरेंजमेंट देखें. केवल नंबर्स के अरेंजमेंट को देखें. बड़े प्यार से जाएगा. हाँ सही बात है. मैं बता नहीं रहा. मैं नेक्स्ट क्वेश्चन दे रहा हूँ. राइट. वो सब कंडीशन गिवन है. एफ ए ग्रेटर देन है, लेस देन है, वगैरह वगैरह वगैरह. राइट. पॉजिटिव है, डिफरेंशिएबल है, कंटिन्यूअस है एंड सी बिटवीन ए टू बी. राइट. तो उसके लिए सेकेंड क्वेश्चन है आपका FB by FA is equal to e to the power b minus a into f dash c by FC. Second, third है, right? कुछ दिख नहीं रहा. Continuous not equal वगैरह वगैरह given है. अभी दिखाई दे क्या सबको? घबराना मत. FP by GA equals to FB
right? Then prove that C between FC upon GC is equal to F dash C upon G dash. F theta by F theta is equal to 1 upon E minus theta. Theta like E to B, obviously, right? Given condition. Jo hota. Note karte jana please, to main 3-4-5 question. जो दिया था वही थोड़ा सा अच्छा था और बहुत अच्छे वाले अभी नहीं दिया हम ट्राई कर लो फिर ले लेना वो सब क्वेश्चन को क्वेश्चन मैं बताऊं उसमें x f of x लेना है ये सब क्वेश्चन आप लोग लिख के रख ले ना ये सब को आप लोग ट्राई करोगे इन सब को हम लोग डिस्कस कर सकते ये अधिक अच्छा रहेगा आई गेस हां ये LMBT एंड रॉल्स का फर्स्ट लेवल पर हम लोग हैं मतलब सेकंड लेवल पर हम लोग हैं यहां से हम लोगों को आगे बढ़ते जाना है ठीक है सर आप एक बार ऊपर चेक कर सकते हैं ये फर्स्ट वाला क्वेश्चन हाँ सर दिख रहे हैं ठीक है फिर सर क्या आपकी आवाज नहीं आ रही है क्वेश्चन सब दिख रहा है ठीक से सर फर्स्ट वाला नहीं फर्स्ट वाला देखना है जस्ट अ मिनट तुरंत इंतजार करो अभी आएगा संडे है ना नेट भी छुट्टी पे धीरे धीरे आता है सेकंड वाला तो g of x = ln x वो
नहीं बोलना गंदी बात, फिर शाहिद कपूर जी आ जाएंगे। आशीष क्वेश्चन इज ना ए टू बी पॉजिटिव है, सी बिलोंग्स टू ए टू बी, वन अपॉन ए माइनस बी, फिर न्यूमरेटर में अंडर ब्रैकेट ए एफ बी माइनस बी एफ ए, ठीक है सिस, इज इक्वल्स टू एफ सी माइनस सी इनटू एफ डैश सी। ओके सर, थर्ड वाले में क्या करना है? सब में वही है, आपको वेरीफाई मतलब प्रूफ करना है कि ऐसा ट्रू है, थर्ड फोर्थ सब एक ही वही चीज को मैंने दिया है, सिंपल क्वेश्चन, इतनी बड़ी बात होगी नहीं, आराम से यू विल गेट दैट, कहानी उतनी बड़ी है नहीं इन सब में, राइट। बी एनालिसिस के कुछ मजे हैं ये और कुछ नहीं, रॉस एलएमवीटी के बहुत सारे वेरिएशन होते हैं, राइट, उसमें कौची का तड़का लग जाता है तो और मजा शुरू हो जाता है। तो नेक्स्ट क्लास में इसमें और कुछ अच्छे क्वेश्चन मैं अडप्ट कर पाऊंगा, आप लोग मॉड्यूल करना शुरू कर देंगे, हाँ मॉड्यूल अगर हो सके तो खत्म हो जाए तो और मजा आएगा, जो मॉड्यूल के हैं वो देख लें, एक बेसिक क्वेश्चन हो जाते हैं तो मेरे को थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चन करवाने का एक रूम मिल जाएगा, ठीक है? ओके सर।